तो ये है एक इलेक्ट्रिक इरेजर। तो आज दिन तक आपने सिर्फ इस तरह के नॉर्मल इरेजर देखे होंगे, लेकिन इनकी मदद से लिखी हुई चीजों को मिटाना बहुत ही मुश्किल काम होता है। लेकिन आज मैंने आपके लिए एक ऐसा इलेक्ट्रिक इरेजर बनाया है जो सिर्फ बटन दबाते ही आपकी सारी लिखी हुई चीजों को मिटा देगा। अरे घबराओ मत, ये तो नॉर्मल सा इरेजर है, लेकिन आज मैं सच में आपको एक इलेक्ट्रिक इरेजर दिखाने वाला हूँ। तो बहुत ज्यादा रिसर्च करने के बाद फाइनली मुझे एक इलेक्ट्रिक इरेजर मिल गया। तो ये है हमारा इलेक्ट्रिक इरेजर। अब इसको चलाने के लिए इस पर 2 सेल डाल करके इस बटन को दबाना होगा, और बटन दबाते ही इसके आगे की टिप बहुत जोर से घूमने लगती है। चलो इसमें पेंसिल से लिखी हुई कुछ चीजों को मिटाते हैं। अरे यार, लेकिन इससे तो कुछ मिट ही नहीं रहा। तो ये नॉर्मल इरेजर तो हमें 5 रुपए का मिलता है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक इरेजर मुझे 400 रुपए का मिला